हेलो दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे रेपिटस प्लस सिरप के बारे में। इसका यूज़ खांसी के लिए किया जाता है। जब ओल्ड एज के पर्सन में खांसी बहुत तेज होती है, लगातार खांसी होती है, तो इस सिरप का यूज़ करते हैं। और ऐसी खांसी जो कंटिन्यू चलती है, एक बार स्टार्ट होने के बाद कंटिन्यू चलती है, उस तरह की खांसी में इस सिरप का यूज़ किया जाता है। तो एक बार आप इस सिरप का यूज़ ज़रूर करें। इसको आप एल्डर पर्सन में कर सकते हैं, बच्चों में इसका यूज़ ना करें। आप ओल्ड एज के पर्सन में इसका यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार इस सिरप का यूज़ ज़रूर करें। और इसकी जो MRP है 110 रुपये, और मैक्लोड्स कंपनी की तरफ से ये सिरप आती है। तो एक बार आप इसका यूज़ ज़रूर करें। थैंक यू, मिलते हैं अगली वीडियो में।